हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हो आप लोग? आई होप सब कुछ बढ़िया होगा, अपनी लाइफ को फुल तरीके से एंजॉय कर रहे होगे। तो बेसिकली आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि जब हम फ्यूल डलवाते हैं तो जो हमारा फ्यूल कैप होता है उसको जब हम टाइट करते हैं तो वो टक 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 की आवाज़ नहीं आती। तो उसका क्या रीज़न है, वो क्यों आती है और उसका क्या पर्पज़ होता है आने का। तो इस वीडियो में आपको वो चीज़ क्लियर करने वाला हूँ कि उसका क्या मतलब होता है। तो बिना देरी किए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। इंट्रो प्लीज। तो सबसे पहले अपनी फ्यूल लिड खोल लेता हूँ मैं यहाँ से। यहाँ पर स्विच दे रखा है, ये मैंने खोल लिया। अब दिखाता हूँ आपको किस चीज़ के बारे में बात करना चाह रहा हूँ मैं। वो है ये चीज़, ये देखो, ये जब हम टाइट करते हैं ना ये आती है ना आवाज़, ये बताने वाला हूँ क्या रीज़न है। अकॉर्डिंग टू ओनर्स मैनुअल हमें इसको 3 बार 1 2 3 बार क्लिक करना होता है। पर अगर आप 3 से ज़्यादा भी कर दोगे तो कोई भी फ़र्क नहीं पड़ेगा। ऐसी बात आना काफ़ी मामूली सी बात है, क्योंकि ये जो करता है आपके टैंक को प्रॉपरली सील करने का काम करता है। पर अगर आप इसको सील नहीं करते, मतलब जो क्लिक की साउंड आती है नहीं करते, तो आपको क्या प्रॉब्लम फेस करने को मिल सकती है। जैसे मैं इस चीज़ के बारे में बताना चाह रहा हूँ। जैसे कि हमने मान लो ये फ्यूल लिड है ना, इसको हमने कुछ इस तरीके से कर दिया और हमने इसको वो क्लिक की साउंड नहीं करी, ये वाली, ये जो आती है ना ये चीज़ हमने नहीं करी, तो आपको क्या फेस करने को मिलेगी प्रॉब्लम। वो है कि आपको नॉर्मली एक चेक इंजन लाइट वाली प्रॉब्लम आ जाएगी, आपको यहाँ पर शॉक होने लग जाएगी। उसके अलावा आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो मेरा रिकमेंडेशन आपको यही रहेगा कि अपनी फ्यूल लिड को प्रॉपरली क्लोज करें, ताकि आपको कोई भी ऐसी इंजन लाइट जैसी प्रॉब्लम देखने को ना मिले। और अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल पे नए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियोज़ को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि आपकी जैसे और लोगों को ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियोज़ के बारे में पता चले। टिल देन, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। बाय बाय।